अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू circuit.pk। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह किसी भी स्टेपर मोटर को ड्राइव कर सकते हैं यूजिंग स्टेपर मोटर ड्राइवर A4988। अब ये यहाँ पे मैंने एक स्टेपर मोटर कनेक्ट की है इस ड्राइवर के साथ और ये ड्राइवर आर्डिनो यूनो के साथ लगा हुआ है। तो ये क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज मूव हो रही है। ठीक है, तो अब ये काम करते किस तरह है। ये जितनी भी मेरे पास स्टेपर मोटर्स पड़ी हैं ये सारी की सारी बायपोलर हैं। इनमें दो दो कॉइल्स होती हैं और हर कॉइल के दो टर्मिनल्स होते हैं। ठीक है, और अभी मसलन जो ड्राइवर है इसकी अब आपने इस मोटर को ड्राइवर के साथ कनेक्ट करना है। तो ड्राइवर को कहाँ पे कनेक्ट करेंगे? मोटर की मसलन एक जो कॉइल है उसके दो टर्मिनल है, आपने वो जो ड्राइवर है उसकी 2A और 2B पिन से कनेक्ट कर दें और जो दूसरी कॉइल है उसके जो दो टर्मिनल्स हैं उसको 1A और 1B से कनेक्ट कर दें। ठीक है, तो इस तरह आपकी जो मोटर है ये आपके ड्राइवर के साथ कनेक्ट हो जाएगी। अब इस ड्राइवर को मैंने पावर अप किया, एक 2 वोल्ट का 12 वोल्ट 2 एम्पेयर का अडाप्टर मेरे पास, उससे मैंने इसको पावर अप किया। ठीक है, वही मैं आर्डिनो के लिए भी वही पावर सप्लाई यूज कर रहा हूँ, वहीं से Vin जो है वो मैंने इसको ड्राइवर को भी दे दी। ये जो ड्राइवर इसको दो वोल्टेज इनपुट चाहिए होती है, एक VCC जो आप डायरेक्ट आर्डिनो से 5 वोल्ट दे सकते हैं और एक जो होती है मोटर की आपको इनपुट अलग से देनी पड़ती है मोटर के लिए इस ड्राइवर पे। तो वो 8 से 35 वोल्ट तक आप अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने भी वो डायरेक्ट जो मेरे पास 12 वोल्ट थी वो मैंने इधर कनेक्ट कर दी है। ठीक है, तो ये आपका ओवरऑल सिस्टम होता है। इसके अलावा जो ये ड्राइवर होता है इस पर आप स्टेप साइज भी कंट्रोल कर सकते हैं। अभी मैंने डायरेक्ट जो स्टेप साइज कंट्रोल करने वाली पिन उन सबको मैंने VCC से कनेक्ट कर दी है, तो फॉर मिनिमम पॉसिबल स्टेप। ठीक है, तो अगर आपने बड़ा स्टेप साइज लेना हो या अगर आपने फॉर एग्जांपल आपने ऐसा ड्राइवर बनाना है जिसमें आप स्टेप साइज चेंज कर रहे हो, आपने कभी मोटर को हाई RPM से चलाना है, कभी लो RPM से ड्राइव करना है, फिर आप क्या कर सकते हैं, आप वो वाली जो पिन है स्टेप साइज वाली उसको भी आप आर्डिनो से कनेक्ट कर सकते हैं। तो अभी मैंने सिर्फ दो ही पिन, एक स्टेप और एक डायरेक्शन, बस दो पिन इसके साथ की हुई हैं, आर्डिनो के साथ कनेक्ट की हुई है। तो वहां से अगर आप स्टेप पे आप हाई अप्लाई करते हैं तो मोटर स्टार्ट हो जाती है, और अगर डायरेक्शन से आप 0 या 1 करते हैं तो उससे उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है। तो बड़ा सिंपल सा ये सर्किट है, सिंपल सा कनेक्शन है। और इसका जो इसका कोड है, कोड का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ये मेरे पास नीमा 17 है। इसके अलावा मैं अब आपको ये बड़ी मोटर भी दिखा देता हूँ। अब ये जो मोटर है ये जरा ज्यादा करंट लेती है, 1 से 2 एम्पेयर लेती है। तो इस मोटर को ड्राइव करने के लिए अब ये जो बाज़ इस तरह का ये ड्राइवर है, इस ड्राइवर के ऊपर ये जो ड्राइवर है इसके ऊपर छोटी सी एक नॉब सी आपको नजर आ रही है। ठीक है, इस नॉब को बाज़ इस तरह होगा कि आप बड़ी मोटर से इसको कनेक्ट करेंगे तो ये ड्राइव नहीं कर सकेगा। तो आप इस नॉब को थोड़ा सा रोटेट करना है ताकि करंट, इससे ये करंट कंट्रोल करने के लिए बेसिकली। तो आप इससे करंट इंक्रीज कर देंगे, करंट इंक्रीज करेंगे तो फिर आप जैसे अब ये मोटर है, अगर इसको 2 एम्पेयर करंट चाहिए तो भी आप इसको ड्राइव कर लेंगे। ठीक है, मैं इस मोटर के साथ इसको कनेक्ट कर रहा हूँ, देखते हैं ये काम करती है या नहीं करती। ठीक है, मैं पावर सप्लाई ऑन करता हूँ। ठीक है, और ये मोटर आपकी चल रही है, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रही है। अगर आपने स्टेप साइज चेंज करना है तो स्टेप साइज भी चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इसको VCC से हटाता हूँ तो अब ये क्या हो गया, इसकी RPM थोड़ी फास्ट हो गई है। ठीक है, RPM ज़्यादा हो गई है इसकी, तो अब ये मोटर ज़रा तेज़ी से रोटेट कर रही है क्योंकि अब ये बड़ा स्टेप ले रही है। ठीक है, तो ये आपका ओवरऑल सिस्टम है और सर्किट डायग्राम डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरह आप कोई भी बाईपोलर मोटर आप ड्राइव कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही था। थैंक्स फॉर वाचिंग। सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मैं इस तरह की और भी वीडियोस बनाता रहूँगा। और अगर मैंने अभी CNC किट्स ऑर्डर करनी है, जब वो पहुंचेगी तो CNC किट्स का भी एक छोटा सा मैं ट्यूटोरियल बना दूंगा। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।